ये जो आप टेस्टी सी चीज़ देख रहे हो इसका नाम है ब्रेड बॉल्स। तो फिर आज हम ये बनाएंगे, और जैसे हमारे घर में ब्रेड बच जाते हैं तो हम समझते हैं इनको क्या करें, तो ये भी बना सकते हैं आप। चलो फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। उसके सबसे पहले लेंगे हम वाटर, उसमें डालेंगे हम ब्रेड, दोनों तरफ से ढक के लगवाएंगे और उसको ऐसे निचोड़ लेना। मैंने जो बॉईल करे थे पटेटो उनमें थोड़े ब्रेड डाल दिए थे जो हमने भिगो कर निचोड़े थे, और इनको अच्छे से स्मैश कर लेंगे। डालेंगे हम इसमें अनियन एंड कैप्सिकम, कुछ मसाले जो स्क्रीन पर है। अपने मन पसंदीदा शेप देकर इनको गरम गरम ऑयल में फ्राई कर लेना। मैंने बॉल्स की दी थी, आप कोई सी भी दे सकते हैं। गोल्डन ब्राउन मतलब इस प्रकार के होंगे तो इनको निकाल लेना। चलो अब इसका टेस्ट कर बताता हूँ। बिस्मिल्लाह। أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني ये थोड़ा क्रंची था, बाकी इसका टेस्ट बहुत अच्छा था। अंदर बाहर से ही क्रंची और अंदर से थोड़ा सा सॉफ्ट था। आप जरूर ट्राई करें, और हाँ, लाइक एंड सब्सक्राइब।